अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ खालिद महमूद हाशमी। आप देख रहे हैं हाशमी अप्स के लाइव यूट्यूब चैनल। आम तौर पर छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा जाता है, लेकिन मैं आज आपको ऐसी दो दुआएं बताऊंगा कि जिनके पढ़ने से अल्लाह की खुशनुदी के साथ एक्स्ट्रा फ़ायदे भी हासिल होते हैं। पहली दुआ से मिलती जुलती एक दुआ से मुताल्लिक़ मेरी वीडियो चैनल पर मौजूद है। आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, यहाँ पर क्लिक करके आप इसको देख सकते हैं। तो पहली दुआ है अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ीही मुबारकन अलैहि कमा युहिब्बु रब्बुना व यर्दा। ये दुआ इजीली याद करके पढ़ी जा सकती है। दूसरी दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ तक आम तौर पर पढ़ा जाता है, लेकिन हमने चंद अल्फाज इसके साथ मिलाने हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन, और उसके बाद पढ़ना है वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहली बैतिही। हदीस नबवी के मुताबिक छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन जो पढ़ता है तो उसको दाढ़ और कान के दर्द से निजात मिल जाती है। अल्लाह ताला मुझे और आपको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट वीडियो के लिए शिद्दत से मुंतज़िर रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।